गाइस, ये हमारे इस चैनल का पहला ब्लॉग है, तो इसीलिए मैंने इसमें ज़्यादा कुछ नहीं बोल पाया। मैं माफ कीजिएगा, मुझे बोलना नहीं आता। अंदर चले वो अंदर बढ़िया जवानी फोटो अब से उसे आपको ये कौन दे नहीं तेरे को 15 दिन बाद आपको कहीं निकलेगा ये सब हम क्या हो गया तुम्हें? क्यों नहीं बोल रहे हो? कुछ तो बोलो, कुछ तो बोलो भाई। चाय चलेगी? कल्लो आई एम स्मार्ट बॉय थोड़ा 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 ये पायलट बनेंगे हम। मेरा बैंक हेलीकॉप्टर तो ऑप्शन एक तो अब तक ले जाऊंगा अपने जीजू ये गई खींच के ले अच्छा नहीं है मेरा तो पीछे वाला चेन ही नहीं वो चेक कर तुम लोगों को लेना है क्या मेले में? नहीं मैं लूंगा भी नहीं, तो ऐसे पूछ रहा था। मैं सिलाई की मशीन भी नीचे भी लोग हैं। अब तो हम नीचे घुस गए थे जाके, तो जाएंगे उसमें देख मछली हम नीचे घुस गए थे जाके, तुझे पता है? यहाँ पे जाएंगे ठीक है टिकट लगी। ये देख जिम्बाब्वे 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 या जिम्बाब्वे तो चलेंगे लेकिन हाँ? चलेंगे लेकिन किस्सा में है क्या ये जो देखी ना हमारी कितनी की है हाँ? सेंड कर दो मुझे तो क्या पैसे लगेंगे? मेरा फोन तेरे पास है हैं? पैसा पैसा बर्बाद हो गया। और क्या हम इन्हें फ्री में देख के आए हैं समय है 11 बजे का। और क्या हम इन्हें फ्री तो में देख आप के आए हैं एकदम अंदर देख वो रहे ना दूसरे वाले खड़े आधे ज्यादा वहीं के ही हैं। बस यहाँ पे कुछ अलग चीजें ये है कि गाँव सा बना रखा पूरा। अच्छा गाँव की फीलिंग है यहाँ पे। फोटो